पास ओप्पो K13 है, K13X है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप नॉइस रिडक्शन की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। कॉल के दौरान बैकग्राउंड में अगर आपको ज़्यादा नॉइस सुनने को मिलता है, एकदम क्लियर ऑडियो चाहिए, तो इसके लिए आप यहाँ पे डायलर पे क्लिक करेंगे, थ्री डॉट पे जाके सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एक्सेसिबिलिटी का, इस पे क्लिक करना है। नॉइस रिडक्शन आपका ऑन रहता है वैसे तो, अगर ये ऑफ है किसी का तो ऐसा दिखेगा, आप यहाँ पे ऑन कर लेंगे तो जो भी बैकग्राउंड में छोटी मोटी आवाज़ होती है ना, उसको ये कैंसिल करके एकदम क्लियर वॉइस के साथ आपकी वॉइस कॉल होती है। तो यहाँ पे आप इसे ऑन कर देंगे और बैक कर लेंगे। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। वीडियो पसंद आई लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।